यार वलीद भाई ब्लैक फेस वाला पीस कहाँ है, स्प्लिट वाला? अरे भाई ये देखो, आप क्वालिटी चेक करो। अबे यार क्या कर रहा है, छोड़ने का थोड़ी बोला था मैंने। हो रहा। कहाँ पर है, कहाँ गया है? मेरे को समझ में नहीं आ रहा है यार। अबे यार तुम लोग ये हरकतें नहीं करा करो ना यार। अब पकड़ के लाओ यार उसको, नुकसान। स्प्लिट वाला पीस था यार वो। भाई तुम में से जिसने भी पकड़ा ना उसको 100 रुपये दूंगा, सही है?